दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बरहानिया एल्बा ठट्टी का होम्योपैथिक इलाज। बरहानिया एल्बा ठट्टी उन लोगों के लिए होती है जिनको हरकत से दर्द बढ़ता हो, आराम से राहत मिलती हो, मुंह और होंठ सूखते हो, बहुत प्यास लगती हो, फीवर या बॉडी पेन में लेटने का दिल करता हो, ये दवा फ़ायदेमंद होती है। वायरल फीवर, ड्राई कफ, हेडेक, जॉइंट पेन, चेस्ट पेन, जब खांसी से बढ़ते हो, बरहानिया एल्बा ठट्टी दिन में 2 बार 3 से 4 बूंद लें। हर दवा हर पेशेंट के लिए नहीं होता। दवा बीमारी में सही चुनना होम्योपैथिक इलाज है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम।